जैसे अलग अलग साउंड हम निकालते हैं, कोई ट्रेन की आवाज़ हो, कुछ बिजली की आवाज़ हो, तो मैं आज आपको ट्रेन की आवाज़ कैसे निकलती है, तबले के साउंड से ट्रेन की आवाज़ कैसे निकालेंगे वो समझाऊंगा। ये एक आर्टिस्ट का एक इमेजिनेशन है, जस्ट इमेजिन करना है कि ट्रेन की आवाज़ कैसी होती है और वो तबले की आवाज़ के साथ कैसे हम निकालेंगे। तो बहुत ही इजी है ये। इसके लिए हम ये बेसिक जो स्ट्रोक है गे गे तीट के तीट वो ही बजाएंगे और ऐसे फील करेंगे कि ये ट्रेन की आवाज़ आ रही है। तो ये बजाऊंगा मैं गे गे तीट के। अब ये बोल याद रखना है, इसको हम ग्रेजुअली धीरे धीरे इसको स्पीड में बजाना है, धीरे धीरे इसका स्पीड बढ़ेगा तो हमको फील होगा ये ट्रेन की आवाज़ आ रही है।